दोस्तों, आप ये तो जानते ही हैं कि जो रेलवे नेटवर्क है वो हमारे लिए कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और वो लगभग हर कंट्री में है जो रेलवेज है। बट एक कंट्री ऐसी है जिसमें बिल्कुल रेलवे नहीं है, वहाँ बिल्कुल भी पब्लिक रेलवे नहीं है और वो कंट्री है आइसलैंड। और हमारे इंडिया में भी एक स्टेट ऐसी है जहाँ पे पब्लिक रेलवेज नहीं है और हमारे देश में वो स्टेट है सिक्किम। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से पहले ये फैक्ट नहीं पता थे तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए।